भाऊ ये ले चाकू, तू केक काट, हैप्पी बर्थडे बोलते. हॅपी बर्थडे टू यू. साले तू पागल है क्या? केक खराब होएगा ना. सालो पूरा डोसा फोड़ दिए बे. अब मैं कैंडल जलाऊंगा. साले तू बीच में उंगली मत करना और तू भी बे. भाड़ में गया बर्थडे. साला जान है तो जान है, मरते मरते बचा.